नमस्कार दोस्तों, रानी किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे विलेज स्टाइल चिकन करी। चिकन करी बनाने के लिए हमने यहाँ पे आधा किलो चिकन लिया है। बारीक कटा हुआ मीडियम साइज एक प्याज, छोटा प्याज दूर पिसा हुआ, अदरक लहसुन 3 चम्मच पेस्ट, 3 छोटा टमाटर, 2 छोटा चम्मच हल्दी, 2 छोटा चम्मच जीरा पाउडर, धनिया पाउडर 2 चम्मच, हरा मिर्चा 2, चिली पाउडर 2 चम्मच, गरम मसाला छोटा चम्मच 1, चिकन मसाला 1.5 चम्मच, स्वाद के अनुसार नमक। हमने यहाँ पे कढ़ाई गरम कर लिया है। अभी इसमें हम ऑयल ऐड करेंगे, 4 बड़ा चम्मच तेल। हमने यहाँ पे सरसों का तेल यूज़ किया है, क्योंकि सरसों का तेल में नॉनवेज आप कुछ भी बना लो टेस्टी लगता है। इसमें अभी कटा हुआ प्याज हम डालेंगे। प्याज को हमको ज़्यादा ब्राउन कलर नहीं करना है, थोड़ा थोड़ा ब्राउन कलर आते ही हम इसमें पिसा हुआ प्याज को डाल देंगे। अदरक लहसुन पेस्ट ऐड करेंगे। और थोड़ा देर भूनेंगे इसको। एक मिनट हमने भून दिया था। अभी इसमें टमाटर ऐड करेंगे। अब हम इसमें मिलाएंगे सारे मसाले, हल्दी, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, कटा हुआ हरा मिर्चा 2, चिली पाउडर, गरम मसाला, चिकन मसाला, सब अच्छी तरह मिक्स करेंगे। सारे मसाले को हमने मिक्स कर दिया है अच्छी तरह। अभी हम इसको 2 मिनट ढक्कन देके पकाएंगे। अच्छी तरह मसाला भून गया है। अभी हम इसमें चिकन ऐड करेंगे और अच्छी तरह मिक्स करेंगे इसको। मिक्स करने के बाद हम फिर से इसको 5 मिनट के लिए पकने देंगे। देखिए अच्छी तरह मिक्स हो गया है। अभी थोड़ा सा हाई फ्लेम में इसको पकाएंगे। देखिए अभी हो चुका है थोड़ा सा। अब इसमें हम नमक ऐड करेंगे।
ये जो 5 मिनट हमने इसको पकने दिया था, आप बीच में इसको चेक करते रहना, क्योंकि नीचे से कहीं लग ना जाए मसाला, इसलिए बीच बीच में आप चेक करते रहना 1-2 मिनट में। अब इसको हम 2 मिनट मीडियम फ्लेम में पकने देंगे। उसके बाद इसमें हम पानी ऐड करेंगे। हमने 2 मिनट मीडियम पका दिए हैं चिकन को। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे अच्छी तरह पकाने के लिए। हमने यहाँ पे पानी ऐड किया है 1.5 कप। देखिए चिकन करी पक चुका है। हमने इसमें पतला ग्रेवी रखे हैं। अभी इसको हम गैस बंद कर देंगे। इसको हम अभी गर्मा गर्म सर्व करेंगे। देखिए दोस्तों, विलेज स्टाइल चिकन करी तैयार है। आप इसको चावल के साथ खा सकते हैं गर्मा गर्म। आप भी ट्राई करें और हमको कमेंट करके बताएं। हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। ये बिल्कुल फ्री है।